जुलाई 2023 की खबर है कि इंडियन कांसी की सिरप से गैम्बिया में 70 बच्चे हलाक हो गए। अफ्रीकी मुल्क गैम्बिया भारत से दरामद किए गए कांसी के 4 मुख्तलिफ शरबतों की वजह से कम अज़ कम 70 शीरख्वार बच्चों के गुर्दों ने काम छोड़ दिया, जिसकी वजह से वो मौत की मुंह में चले गए। गैम्बिया के वज़ीर सेहत डॉक्टर अहमदू ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि ऐसा अद्वियात की रेगुलरिटी और दरामदी जांच पड़ताल में नाकामी की वजह से हुआ। अब इस जुल्म में 2 मुल्क शामिल हैं। एक तो इंडियन हेल्थ वाले, जिन्होंने ऐसी कंपनियों को रजिस्टर किया और बाहर अद्वियात भिजवाने की इजाज़त दी। दूसरा, गैम्बिया के जो सेहत के अहकाम हैं, जो अथॉरिटीज़ हैं, जिन्होंने ऐसी अद्वियात को दरामद किया, वो भी इस मौत में शामिल हैं। ऐसी कंपनियां अमूमन रिश्वत देती हैं, माल देती हैं, दरमियान में लोग रिश्वतखोर होते हैं जो इंसानी जानों से खेलते हैं। तो जब भी अद्वियात इस्तेमाल करें, अच्छी कंपनी की अद्वियात इस्तेमाल करें और सिर्फ कीमत को ना देखें कि ये सस्ती है। तो बाद सस्ती अद्वियात ऐसी होती हैं जो मज़ीद ठीक करने के बजाय सेहत को मज़ीद तबाह कर देती है और मौत के मुंह में ले जाती है। 2022 में भी उज़्बेकिस्तान में 18 बच्चे इंडियन कांसी की सिरप से हलाक हो गए थे। ये 2022 का वाक़या है कि वहाँ पे भी 18 बच्चे हलाक हो गए थे। तो भारतीय सेहत के महकमे को चाहिए कि अच्छी तरह जांच पड़ताल कर लिया करे, लोगों की जानों से खेलने वाले लोगों को रोके और अपने महकमे के अंदर जो काली भेड़ें हैं, जो रिश्वतखोर हैं, उनको कंट्रोल करे और लोगों के बच्चों के साथ खेलना बंद करे। ये इंडियन हुकूमत की ज़िम्मेदारी है और जो लोग दरामद करते हैं ऐसे अद्वियात, वहाँ के जो हकाम हैं, उनकी भी ज़िम्मेदारी बनती है कि ऐसे नाक़िस अद्वियात को क्यों दरामद करते हैं, अपने अवाम की जानों के साथ क्यों खेलते हैं। बहुत ही अफसोसनाक खबरें हैं। ये काम अमूमन हमारे एशिया में बहुत है। पाकिस्तान, इंडिया में अद्वियात बिल्कुल नाक़िस होती हैं, इंसानों की जानों के साथ खेलते हैं, 2 नंबर अद्वियात बनाते हैं सिर्फ माल कमाने के लिए। ये कितनी अफसोसनाक खबर है। 70 बच्चे एक जगह पे हलाक हो गए, 18 बच्चे एक जगह पे हलाक हो गए, लेकिन इनकी आंखें फिर भी नहीं खुली।